साला, थोड़ा आराम से आया करो। सुन बे, पूरे 5,000 का ठेका लिए गेहूं काटने का। पूरे दिन में आज काट के इसको निकल जाएंगे। अबे तू टेंशन मत ले, पूरा दिन क्या 2 घंटे में काट कर निकल जाएंगे। साले तू हट साला, ऐसे ही 2 घंटे में काट के निकल जाओगे? जाके उधर काट। रुको जरा, सबर करो। अबे साले अबे साले, वहाँ कहाँ पहुँच गया बे? वो दूसरे का खेत है। अबे साला, किसके खेत में नहीं आया? वापस चल उसी खेत में। और अभी तो रुको। अबे ये कहाँ पहुँच गए? घर पे पहुंच गए, खाना खाने का टाइम हो गया ना।